الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر وقال تعالى في مقام آخر ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله وقال تعالى في مقام آخر لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قال قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضاحي يا رسول الله قال سنة أبيكم إبراهيم قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شعرة حسنة قالوا فالصوف يا رسول الله قال بكل شعرة من الصوف حسنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشرة أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم دوستو عزیز ساتھیو اب جو مہینہ شروع ہونے والا ہے وہ ذلحج کا مہینہ ہے ذلحج کا مطلب حج والا مہینہ یعنی وہ مہینہ ہے کہ جو جس مہینے میں حج ہوتا ہے اور حاجی حج کرنے کے لیے جاتے ہیں اور یہ مہینہ ایسا ہے کہ اس مہینے میں دو عبادتیں ایسی ہیں جو کسی اور مہینے میں نہیں ہوتی صرف اسی مہینے میں ہوں گی ایک حج ہے ایک قربانی ہے قربانی آپ پورے سال میں کبھی نہیں کر سکتے اور حج آپ پورے سال میں کبھی بھی نہیں کر سکتے یعنی دو عبادتیں ایسی ہیں کہ جو اس ذلحج کے مہینے میں جمع ہیں تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذلحج کے جو شروع کے جو دس راتیں ہیں دس دن ہیں ان کی قسم کھائی ہے کہ والفجر ولیال عشر اللہ تبارک و تعالیٰ نے صبح کے وقت کی قسم کھائی سب سے پہلے کہ صبح کے وقت کی قسم اور پھر دس راتوں کی قسم کھائی کہ جو ایک ذلحجہ سے لے کر نو دس ذلحجہ تک یعنی بقرعید تک دس تاریخ تک جو راتیں ہیں ان راتوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کھائی اور صبح کے وقت کی قسم کھائی اس سے پہلے کہ والفجر صبح کے وقت کی قسم کیونکہ صبح کا وقت ایسا وقت ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے لوگوں کے لیے رزق تقسیم ہوتا ہے صبح کے وقت جو آدمی صبح کا وقت تو سوتا ہوا پڑا ہوا رہتا ہے لیکن صبح کے وقت نہیں اٹھتا ہے فجر کی نماز نہیں پڑھتا ہے جس کی صبح 8 بجے 9 بجے ہوتی ہے تو اس آدمی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رزق کے دروازے بند کر دیے اور اس آدمی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چھوٹی سی حدیث ہے اور یہ حدیث ہر بچوں کو چھوٹے چھوٹوں کو جو مدرسے میں پڑھتے ہیں مکتب میں پڑھتے ہیں سب کو یاد ہوتی ہے کہ نوم الصبح امن الرزق جو آدمی صبح کے وقت سوتا رہتا ہے اس کے رزق کے دروازے بند ہو گئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو برکتیں رکھی ہیں وہ صبح کے وقت میں برکتیں رکھی ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کیا اللہ کہ صبح کے وقت میں برکت عطا فرما میری امت کے لیے اور میری امت کے نیک لوگوں کے لیے وہ لوگ جو صبح کے وقت اٹھتے ہیں فجر کی نماز پڑھتے ہیں ان کے لیے جو ہے صبح کے وقت میں برکت عطا فرما اور صبح کے وقت اگر کسی کو صحت مند رہنا ہے تندرست رہنا ہے اور اپنی باڈی کو فٹ رکھنا ہے تو وہ صبح جلدی اٹھنے کی کوشش کرے تو اس کو کچھ ورزش کرنے کی ضرورت نہیں ہے صرف صبح اٹھ جائے فجر کی نماز پڑھے بس اس کی ورزش ہو گئی اس کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے سب کچھ اس کا ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے صبح کے وقت کی قسم کھائی کہ والفجر فجر کے وقت کی قسم ولیال عشر اور ان دس راتوں کی قسم کھائی کہ یہ دس راتیں کتنی قیمتی ہوں گی جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دس راتوں کی قسم کھائی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا ما من ایام علام الصالح فیہن احب الی اللہ من ہذہ الایام العشرہ کہ ان دس دنوں کی جو عبادتیں ہیں ان دس دنوں کی عبادت وہ باقی 355 دن 365 دن میں سے یہ دس دن نکالنے کے بعد 355 دن وہ 355 دن کی عبادتیں اللہ کو کسی دن کی عبادت اتنی زیادہ پسند نہیں ہے جتنی زیادہ پسند اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان 10 دن کی عبادت پسند ہے رمضان کے علاوہ یعنی رمضان جو ہے نا رمضان اس امت کی فضیلت ہے رمضان اس امت کی فضیلت ہے رمضان کو ملے کتنے دن ہوئے 1400 سال ہوئے لیکن ذلحجہ کی جو فضیلت ہے وہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے فضیلت ہے کیونکہ قربانی جو ہے وہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے حج جو ہے وہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے رمضان کسی امت کو نہیں ملا رمضان تو اس امت کو ملا تو رمضان کو شروع ہو کے کتنے دن ہوئے 1400 سال ہو گئے لیکن ذلحجہ کا مہینے کو شروع ہوئے اور ذلحجہ کا جو 10 دن کی فضیلت ہے ان کو شروع ہو کے کتنے ہزار سال ہو گئے کسی کو نہیں معلوم کیونکہ 5500 سال تو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو ہو گئے 5500 سال تو ان دس راتوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کھائی ہے تو یہ دس راتیں کتنی قیمتی ہوں گی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ارشاد فرمایا کہ ان 10 دنوں کی عبادتیں اللہ تعالیٰ کو بے حد پسند ہیں اور دوسرے دنوں کا کوئی عمل اللہ کو پسند نہیں ہے جتنا عمل ان 10 دنوں میں کیا ہوا تو صحابہ نے کیا رسول اللہ جہاد بھی نہیں
क्योंकि उनके नज़दीक तो जिहाद सबसे बड़ा जो है सवाब था, सबसे बड़ी फजीलत, तो सबसे ज़्यादा सवाब। तो हुजूर ने फरमाया कि नहीं, जिहाद कभी नहीं, मगर वो आदमी जो चला गया जिहाद में और अपना आपको शहीद जिसने कर दिया, जो शहीद हो गया वो तो ज़्यादा सवाब पा सकता है, लेकिन उसके अलावा कोई आदमी कितना भी बड़ा अमल करे दूसरे 10 दिनों में, लेकिन इन 10 दिनों के मुकाबले में वो नहीं बढ़ सकता है। यानी इन 10 दिनों की इतनी ज़्यादा फजीलत है। जब इन 10 दिनों की इतनी ज़्यादा फजीलत है तो इन 10 दिनों में हमें चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। अब इन 10 दिनों की इतनी ज़्यादा फजीलत क्यों है? क्योंकि इन 10 दिनों में अल्लाह तबारक व तआला ने सारी इबादतों को जमा कर दिया है। कौन सी इबादत? सबसे पहली नमाज। नमाज पूरे साल में भी पढ़ते हैं, अब भी नमाज है। रोज़े पूरे साल में, रमज़ान में रोज़े हैं, लेकिन अब ज़िलहिज्जा के महीने में भी रोज़े हैं। अब वो कब है अभी आपके सामने आएंगे। उसके बाद कुर्बानी आप पूरे साल नहीं कर सकते, लेकिन कुर्बानी इन 10 दिनों में है। हज आप पूरे साल नहीं कर सकते, लेकिन इन 10 दिनों में हज है। मैदान अरफात पूरे साल रहता है, लेकिन पूरे साल मैदान अरफात में रुकने की आपको इजाज़त नहीं है। अब 9 अरफे के दिन, 9 तारीख के दिन, 9 ज़िलहिज्जा के दिन आपको मैदान अरफात में जाने की इजाज़त है। वो कब है? वो इन्हीं 10 दिनों में है। मिना है, मुज़दलिफ़ा है, अरफात है और कुर्बानी है, हज है, जितने भी सारी इबादतें हैं वो सारी इबादतें इन 10 दिनों के अंदर जमा है। इसलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन 10 दिनों की इबादत अल्लाह ताला को बेहद पसंद है, बहुत ज़्यादा पसंद है इन 10 दिनों में। और मारिफुल कुरान में है कि जो आदमी इन 10 दिनों में इबादत करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसको पूरे साल इबादत करने की तौफीक देंगे। और फरमाया कि जो आदमी इन 10 दिनों में गुनाहों से बच गया तो अल्लाह तबारक व तआला उसको पूरे साल गुनाहों से बचाएंगे। यानी कितने कीमती 10 दिन हैं अब जो आने वाले हैं। 10 दिन, 1 ज़िलहिज्जा से लेकर 10 ज़िलहिज्जा तक। अब 1 ज़िलहिज्जा कब है? अगर ज़िलकादा का महीना 29 का हुआ तो 1 ज़िलहिज्जा 20 तारीख को है, 20 जून से लेकर 28 जून तक। और अगर ज़िलक़ादा का महीना 30 का हुआ तो फिर 21 जून से 29 तक, जुमेरात तक, ये 10 दिन है। तो इन 10 दिनों का कुरान पढ़ना भी अल्लाह तबारक व तआला को इतना ज़्यादा पसंद है कि दूसरे दिनों में इतना पसंद नहीं है। इन 10 दिनों में इबादत करना, कुरान पढ़ना, जिक्र करना, तस्बीह पढ़ना बहुत ज़्यादा पसंद है। इसलिए इन 10 दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। तो तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हदीस करावी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो ज़िलहिज्जा के इन 9 दिनों में एक रोज़ा रखेगा, 1 ज़िलहिज्जा से लेकर 9 ज़िलहिज्जा तक, जो आदमी एक रोज़ा रखेगा उसको 1 साल का रोज़े का सवाब मिलेगा। एक रोज़ा, 1 साल के रोज़ों का सवाब। यहाँ एक रोज़ा रख लिया तो कितना खुशकिस्मत इंसान है, अगर 9 रोज़े रख लिए तो 9 साल रोज़े का सवाब मिल गया। 9 साल, सिर्फ 9 रोज़े, और बहुत आसान है। आदमी अगर 9 नहीं रख सकता तो चंद रोज़े तो रखने की कोशिश करे, तो 1 रोज़ा। और ये भी तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हदीस करावी है, क्या फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि शब जो ये रातें हैं, जो 10 रातें हैं, इन 10 रातों में 1 रात इबादत करना शब कदर में इबादत करने के बराबर है। शब कदर कब है किसी को नहीं मालूम। 5 ताक रातें हैं और 5 में से कौन सी है किसी को नहीं मालूम, लेकिन यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ये 10 के 10 रात शब कदर के बराबर है। और 1 शब कदर 1,000 महीने के बराबर है, और 1,000 महीने में 30,000 रातें होती हैं। अब यहाँ 10 रातें हैं तो 10 रातें जो है वो 10,000 महीने, यानी 1 रात 1,000 महीने के बराबर, 10 रात 10,000 महीने के बराबर। अब 1,000 महीने की 30,000 रातें होती हैं, अब आप हिसाब लगा लो कितनी होंगी। तो इन 10 रातों में जो आदमी इबादत करेगा वो ऐसा है कि जिसने शब कदर में इबादत की हो, शब कदर उसको मिल गई, शब कदर में इबादत के बराबर। और जो 1 रोज़ा रखेगा, तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, उसको 1 साल के रोज़े का सवाब मिलेगा। कितना ज़्यादा सवाब है। तो ये रोज़े नफिल हैं, तो इन रोज़ों को आदमी ना सोचे कि भाई नफिल है, चलो नफिल छोड़ के समझ के छोड़ दे, लेकिन क्योंकि क़यामत के दिन जब आदमी के फ़र्ज़ को तोला जाएगा, फ़र्ज़ और वाजिबात में जो कमी बेशी होगी, कुछ कोताही होगी, तो नफिल और सुन्नतों के ज़रिए से इसकी उस कमी को पूरा कर दिया जाएगा। अगर रमज़ान मुबारक के रोज़ों में कुछ कमी गलती कोताही हो गई तो इस रोज़ों को मिलाकर उसकी गलती को पूरा कर दिया जाएगा। तो 10 रातें 10 शब-ए-क़दर के बराबर हैं। और तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, अबू क़तादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हदीस करावी है कि जो आदमी अरफे का रोज़ा रखेगा, अरफे का 9 तारीख का रोज़ा रखेगा, तो उसके 2 साल के गुनाह माफ़ होंगे, 1 साल आने वाला साल और 1 साल गुजरा हुआ साल, 2 साल के गुनाह माफ़। अब अरफे के दिन की बहुत सारी फजीलत है, वो इंशाल्लाह मैं अगले जुमे को बताऊँगा, क्योंकि अरफा जो है ना, जो अरफे की रात है वो भी बहुत दिन है, उसको अभी है 14-15 दिन है, तो अभी बताने की ज़रूरत नहीं है। अभी बस इन 10 दिनों की, कि इन 10 दिनों के अंदर 9 दिन के अंदर जो आदमी 1 रोज़ा रखेगा तो उसके 1 साल के रोज़े, 1 साल के, 1 रोज़े के बदले 1 साल के रोज़े का सवाब है। और इन 10 दिनों में करना क्या है? इन 10 दिनों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुस्नद अहमद की रिवायत है कि इन 10 दिनों में आदमी हर महीने का जो है वजीफ़ा पूछता है, इस महीने का वजीफ़ा क्या है, इस दिन का वजीफ़ा क्या है। इसलिए मैं कहता हूँ कि इस महीने का वजीफ़ा यह है,
जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुस्नद अहमद की रिवायत है कि इन 10 दिनों में आदमी तहलील, तकबीर, तहमीद और तस्मीह करे, इन 10 दिनों के अंदर। और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर फरमाया कि वयज़कुरु स्मल्लाहि फ़ी अय्यामि मालूमात, कि इन मालूमात के दिनों में जो ये कुर्बानी के अय्याम हैं इनमें तुम अल्लाह तबारक व तआला का नाम लो। किस तरह? कि आदमी सुबहानअल्लाह कहे, अल्हम्दुलिल्लाह कहे, अल्लाहु अकबर कहे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, और एक तकबीर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। बस ये सबको याद है, याद करने की ज़रूरत भी नहीं है, ये सबको याद है। तो इन 10 दिनों के अंदर, इन 10 दिनों का जो वजीफ़ा है और इन 10 दिनों के अंदर जो काम करना है, वो घर के अंदर ख़वातीन हो वो भी और चाहे मर्द हों और जो भी हों, इन कामों को करें। सुबहान अल्लाह पढ़े जितना हो सके, गिनने की ज़रूरत नहीं है, बिना गिने। जब अल्लाह तबारक व तआला से बिना गिने हम पैसे मांगने तैयार हैं तो अल्लाह की इबादत भी बिना गिने करें। सुबहान अल्लाह बगैर गिने पढ़ते रहे, अल्हम्दुलिल्लाह बगैर गिने पढ़ते रहे, अल्लाहु अकबर पढ़ते रहे, और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये भी बगैर गिने जो है पढ़ता रहे। अब इसका सवाब क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से इरशाद फरमाया कि तुम में से कौन आदमी ऐसा है जो इतना अमल करे जितना मदीने के अंदर उहद पहाड़ है इसके बराबर अमल करे। तो सहाबा ने कहा, रसूलुल्लाह हम में से इतनी ताकत किसी के पास भी नहीं है इतने बड़े अमल कर सके। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तो बहुत आसान है, तुम में से हर आदमी इतना ज़्यादा सवाब हासिल कर सकता है जितना उहद पहाड़ के बराबर है, जितना उहद पहाड़ है। तो हुजूर ने जब कहा तो सहाबा ने कहा कि रसूलुल्लाह वो कौन सा अमल है, ऐसा क्या काम करना है कि हम उसको करेंगे इतना ज़्यादा सवाब मिलेगा? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मौके पर इरशाद फरमाया, सुबहानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, इसका एक मरतबा पढ़ना इतना ही सवाब है कि जितना उहद पहाड़ है, इतना बड़ा, इतना ज़्यादा सवाब है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सुबहानअल्लाह 100 मरतबा पढ़ना 100 अरबी ग़ुलाम आज़ाद करने के बराबर सवाब है। 100 ग़ुलाम आज़ाद, 100 गुलाम, यहाँ अगर किसी आदमी पर एक केस चल जाए पुलिस स्टेशन को जाकर उसको नहीं छुड़ा सकता कोई, और यहाँ 100 कैदी आज़ाद करने के बराबर सवाब है जो आदमी 100 मरतबा सुबहानअल्लाह पढ़े। और जो आदमी 100 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ेगा उसको 100 ऊँट अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करने के बराबर सवाब है। और जो आदमी अल्लाहु अकबर 100 मरतबा पढ़ेगा तो उसको 100 घोड़े अल्लाह के रास्ते में देने के बराबर है। 100 घोड़े यानी किसी आदमी ने 100 कार राशन की भरकर तकसीम कर दी हो उसका इतना सवाब है कि 100 मरतबा अल्लाह अकबर पढ़े। और कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जो आदमी 100 मरतबा पढ़ेगा इसका सवाब तो इतना है कि ज़मीन आसमान भर के किसी को दे दिया जाए। कोई ज़मीन आसमान को भर के सवाब का या किसी चीज़ का कोई किसी को दे सकता है? यहाँ जेब भरी हुई है लेकिन उन भरी हुई जेब में से एक नोट निकालने से पहले दिल बाहर आ जाता, नहीं देते। लेकिन यहाँ अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह एक मरतबा पढ़ना ये इतना है कि ज़मीन आसमान के बीच के अंदर जो खला है उस खला को भरकर किसी को जो है राशन दे देना, तकसीम कर देना, इसका सवाब इतना है। तो ये कब पढ़ना है? ये इन 10 दिनों के अंदर पढ़ना है। जब ज़िलहिज्जा का चाँद नज़र आ जाए, 20 जून को अगर ज़िलहिज्जा का चाँद नज़र आ गया तो उसके फ़ौरन बाद आपको ये अमल शुरू कर देना है। और ज़िलहिज्जा के 10 दिनों की 10 इबादतें हैं। ज़िलहिज्जा के जो 10 दिन हैं इसमें 10 काम करना है। सबसे पहला काम क्या करना है? तो चाँद देखना है, चाँद देखना है, और चाँद देखने की फिर दुआ पढ़ना है। अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल युमनि वल ईमान वस्सलामत वसलील इस्लाम व तौफीक लिमा तुहिब्बु व तरज़ा रब्बी व रब्बुकल्ला। चाँद देख कर दुआ पढ़ना है क्योंकि ये चाँद जो है ना, ये चाँद मुसलमानों के वास्ते निकलता है क्योंकि इस चाँद से किसी और का ताल्लुक नहीं है, सिर्फ मुसलमानों का ताल्लुक है। और ये चाँद वो है कि जिससे हज के महीने शुरू हो रहे हैं। ये चाँद वो है कि जिस चाँद को देखने के बाद कुर्बानी करेगा आदमी। ये चाँद वो है कि जिस चाँद को देखने के बाद हज के अरकान शुरू होंगे। हाजी को हज कौन सी तारीख को कब करना है वो चाँद है, कोई आम चाँद नहीं है। इसलिए चाँद देखने की आदमी को कोशिश करनी चाहिए, उसके बाद दुआ करें। और दूसरा अमल क्या है इन 10 दिनों का, कि जब ज़िलहिज्जा का चाँद नज़र आ जाए तो उसके बाद जिस आदमी का कुर्बानी करने का इरादा है, जो आदमी कुर्बानी करने का इरादा है, ज़िलहिज्जा का चाँद नज़र आने के बाद अपने बाल, अपने नाखून वगैरह ना काटे। अपने बाल ना, ये कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है लेकिन नहीं काटना चाहिए। नहीं काटेगा तो क्या उसको डबल सवाब मिलेगा। एक आदमी कुर्बानी कर रहा है, अब ये अपने बाल और नाखून वगैरह नहीं काटेगा, उसको कब काटना है? अपने जो जानवर है उस जानवर का ज़िबह हो जाने के बाद, कुर्बानी करने के बाद। तो इस आदमी को डबल सवाब मिलेगा। अब जो आदमी ऐसा है कि गरीब आदमी है, उसको कुर्बानी वाजिब नहीं है, उस पर कुर्बानी नहीं है, वो क्या करें? तो वो भी इन लोगों की मुशाबहत इख्तियार करें, इन लोगों की नकल उतारे। नकल मारने वालों को भी जो है कुछ ना कुछ नंबर मिल जाते हैं। जब दुनिया वाले नकल उतारने वालों को नंबर दे देते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला भी ज़रूर बिल ज़रूर नंबर देंगे। जिस तरह हाजी हज करने गए हैं, एहराम बांधने के बाद हज
होने तक 10 तारीख तक जब तक कुर्बानी उनकी नहीं हो जाएगी, जब तक वो ना अपने नाखून वगैरह काट सकते हैं ना बाल वगैरह काट सकते हैं हाजी, तो जिस तरह हाजी कर रहे हैं तुम भी यहाँ रहकर उनकी मुशाबत इख्तियार करो, उनकी नकल उतारो, तो तुम्हें भी इतना ही सवाब मिलेगा जितने लोग हाजी हज करने गए। इस तरह वो आदमी जिस आदमी पर कुर्बानी नहीं है, गरीब आदमी है, तो वो भी अपने बाल और नाखून वगैरह ना काटें, क्योंकि ये निसाई शरीफ की रिवायत है। एक सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, वो फरमाया कि रसूलुल्लाह मैं गरीब आदमी हूँ, मेरे पास कोई जानवर नहीं है, मेरा भी दिल करता है मैं भी कुर्बानी करूँ। तो हुजूर ने फरमाया कल मैंने तुझे देखा था कि ऊँट को तू चरा रहा था वहाँ पर, वो किसका ऊँट था, वो तेरे पास है ना ऊँट, उसको ज़िबा कर। तो उसने फरमाया कि रसूलुल्लाह ऊँट मेरा नहीं है, वो ऊँट तो मेरे मालिक का है, मैं तो किराए पर उजरत पर उसको चराता हूँ, वो मेरा नहीं है, लेकिन मेरा भी दिल करता है कि मैं भी कुर्बानी के अय्याम में कुर्बानी करूँ, तो मेरे पास जानवर नहीं है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर उनको फरमाया कि जब ज़िलहिज्जा का चाँद नज़र आ जाए, तो चाँद नज़र आने के बाद तुम अपने बाल और नाखून वगैरह ना काटो, जब ज़िलहिज्जा का चाँद नज़र आने के बाद तुम अपने बाल और नाखून वगैरह नहीं काटोगे, और कुर्बानी के दिन ईद का दिन होगा, ईद की नमाज़ पढ़ने के बाद अपने बाल और नाखून वगैरह काटोगे, तो तुम्हें भी इतना ही सवाब मिल जाएगा कि जितना इन लोगों को सवाब मिल रहा है जो आदमी कुर्बानी कर रहे हैं। तो गरीब आदमी के मज़े आ गए। तो गरीब आदमी जिस आदमी पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, जो आदमी कुर्बानी नहीं कर रहे हैं, नहीं कर सकता गरीब है, तो वो भी अपने बाल वगैरह नाखून वगैरह ना काटें। और गरीब आदमी सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर और ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अकबर वलिल्लाहि अलहम्द इनको पढ़ेगा, तो इसको भी इतना ही सवाब मिल जाएगा। बस इतना फ़र्क है कि शौक होना चाहिए, जज्बा होना चाहिए, तड़प होनी चाहिए। जब तड़प ही नहीं है तो इबादत की तौफीक नहीं मिलती है, तड़प के बाद ही इबादत की तौफीक मिलती है। तो ज़िलहिज्जा के 10 अमाल, दूसरा अमाल क्या है कि अपने बाल और नाखून वगैरह ना काटें। उसके बाद तीसरा अमल क्या है, रोज़े रखना है, जो मैंने अभी रोज़े बताया कि 1 तारीख से लेकर 9 तारीख तक ज़िलहिज्जा के महीने में जो आदमी रोज़े रखेगा तो उसको 1 रोज़े के बदले 1 साल के रोज़े का सवाब मिलेगा, और जो आदमी 9 तारीख को रोज़ा रखेगा तो उसको 2 साल के उसके गुनाह माफ़ होंगे, 1 साल आने वाला साल, 1 गुजरा हुआ साल। चौथा काम क्या है, चौथा काम यही तहलील व तकबीर, तकबीर पढ़ते रहना है, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अकबर। और पांचवा काम क्या है कि अरफे की रात इबादत करना है। अरफे की रात जो आदमी इबादत करता है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया क़यामत के दिन जब नफसी नफसी का आलम होगा, लोगों के दिल मुर्दा हो चुके होंगे, तो इसका दिल मुर्दा नहीं होगा, उस दिन भी इसका दिल जिंदा होगा। छठा काम क्या है, इन 10 दिनों का छठा अमल है अरफे का रोज़ा रखना। जो आदमी अरफे का रोज़ा रखता है उसके 2 साल के गुनाह माफ़। और सातवां काम क्या है कि ईद की रात इबादत। जो आदमी ईदैन की रात में इबादत करता है तो अल्लाह तबारक व तआला जन्नत को उस पर वाजिब फरमा देते हैं। सातवां काम क्या है कि ईद की नमाज़ पढ़ना है। ईद की नमाज, ऐसा नहीं कि भाई साल में 1 मरतबा ईद की नमाज आती है, उसमें भी आगे आदमी आगे पीछे हो जाए, तो ईद के दिन ईद की नमाज, ईद की जो है वो ईद की जमात के साथ पढ़ना है। जो नौवां काम है वो है कुर्बानी, जिस आदमी पर कुर्बानी वो कुर्बानी करना। और दसवां काम क्या है इन 10 दिनों का कि 10 ज़िलहिज्जा के ईद के दिन और इन 10 दिनों के अंदर गरीब का ख्याल करना है। जिस तरह हम लोग ईद मना रहे हैं, गरीब के घर में भी चूल्हा चलना है, गरीब को भी जो है खुशी के साथ ईद मनाना है, ये 10 काम इन 10 दिनों के हैं। उसके बाद मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज बीवी हैं, तो उन्होंने फरमाया कि हुजूर ने मुझसे इरशाद फरमाया कि जब ज़िलहिज्जा का चाँद नज़र आए तो उससे पहले पहले तुम अपने बाल और नाखून वगैरह काट लो, जब ज़िलहिज्जा का चाँद नज़र आए तो अपने अपने बाल और नाखून वगैरह ना काटो, तो तुम्हें डबल सवाब मिलेगा। जब तुम्हारी कुर्बानी का जो जानवर है वो ज़िबा आ जाए तो उसके बाद अपनी कुर्बानी, अपने बाल और नाखून वगैरह की कुर्बानी करें। यहाँ जानवर की भी कुर्बानी हो गई, बालों की भी कुर्बानी हो गई और नाखूनों की भी कुर्बानी हो गई, कितनी सारी कुर्बानी हो गई, तो इन सब का सवाब इसको मिलेगा। तो ये ज़िलहिज्जा के ताल्लुक से है। तो अल्लाह तबारक व तआला कसम खा रहे हैं कि वल फज्र वल लयाली नशर, इन 10 रातों की, इन जिन 10 रातों की कसम अल्लाह तबारक व तआला ने खाई है कि तो ये 10 रातें कितनी कीमती होंगी। तो इन 10 दिनों के अंदर सबसे पहले हमारी एक भी नमाज ना कज़ा हो, इन 10 दिनों के अंदर हर नमाज जमात के साथ हो, क्योंकि इन 10 दिनों के अंदर जब नेकियों का वज़न बढ़ गया है तो गुनाह का वज़न भी बढ़ जाएगा। यानी इन 10 दिनों के अंदर, और हमारे उस्ताद तो ये फरमाते थे कि आदमी के पास पैसा है, सब कुछ है, लेकिन कभी कभी उसको हज की तौफीक भी नहीं होती, और कभी कभी ऐसा है पैसा है कुर्बानी की भी तौफीक नहीं होती। क्यों? क्योंकि इन 10 दिनों के अंदर भी उसका दिल मुर्दा हो चुका है। इन 10 दिनों के अंदर आदमी को रोना चाहिए कि मैं अल्लाह कितना बड़ा बदनसीब हूँ कि मैं कुर्बानी नहीं कर सक रहा हूँ, और मैं कितना बड़ा बदनसीब हूँ लोग हज पर चले गए, मैं यहाँ सड़ रहा हूँ, मैं यहाँ हूँ,
तो इन 10 दिनों के अंदर जज्बा पैदा करे, शौक पैदा करे, आदमी रोए गिड़गिड़ाए, अल्लाह ताला से दुआ करे कि 50 लाख आदमी मक्का पहुंच गए हज कर रहे हैं और मैं यहाँ पर हूँ, क्या उन 50 लाखों में से मैं नहीं हो सकता हूँ? तो जब शौक होगा, तड़प होगा, जज्बा होगा, दिल के अंदर ये सब चीज़ें पैदा होंगी तो अल्लाह तबारक व ताला तौफीक देंगे। तो इसलिए मारूफुल कुरान में मुफ्ती शफी साहब ने फरमाया कि जो आदमी इन 10 दिनों के अंदर गुनाहों से बच जाता है तो अल्लाह ताला उसको पूरे साल गुनाहों से बचाते हैं, और जो आदमी इन 10 दिनों के अंदर खूब इबादत करता है, खूब इबादत, तो अल्लाह ताला उसके ज़िंदगी पर ऐसा असर डालते हैं कि पूरे साल उसकी इबादत करने की तौफीक देते हैं। तो इन 10 दिनों, जिन 10 दिन की अल्लाह तबारक व ताला ने कसम खाई है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया कि मा मिन अय्यामिन अलामल सालिहु फीहिन अहब्बु इल्लाह मिन हादिहि अय्यामिल अशरा, कि इन 10 दिनों का जो इन 10 दिनों की इबादत है, इन 10 दिनों के अलावा पूरे साल में इबादत अल्लाह को इतनी पसंद नहीं है जितनी इस इन 10 दिनों में पसंद है। जब अल्लाह को इतनी इबादत है इन 10 दिनों के अंदर पसंद है, तो हर मुसलमान को चाहिए कि इन 10 दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। तो इन 10 दिनों की एक इबादत क्या है? कुर्बानी है। एक इबादत कुर्बानी है, और जो कुर्बानी और हज, ये दोनों चीज़ें हमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सदक़े से मिली हैं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने पूछा माहदिहिल अज़ाही या रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह ये कुर्बानी क्या है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया कि सुन्नत अबीकुम इब्राहिम, ये कुर्बानी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। अब अगर सहाबा ने पूछा कालू फ़मालना फ़ीहा, या रसूलुल्लाह हम कुर्बानी तो करेंगे लेकिन हमें मिलेगा क्या, क्या है? कालू फ़मालना फ़ीहा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया क़ाल बिकुल शारतिन हसना, जो तुम्हारा जानवर है, जिस जानवर की तुम कुर्बानी करने वाले हो, उस जानवर के बदन पर जितने भी बाल हैं उन तमाम बालों के बराबर तुम्हारे को नेकी मिलेंगी। किसी आदमी ने कभी किसी जानवर के बाल गिने? कभी नहीं गिने। 5,500 साल हो गए इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, और आगे कयामत भी आने वाली है, कयामत तक किसी आदमी में हिम्मत नहीं है कि वो कुत्ते के बाल भी गिन सके, वो तो दूर की बात है। जानवर के, वो ऊँट के और बैल के बाल गिनना तो दूर की बात है, अपने दाढ़ी के बाल नहीं गिन सकता आदमी जो 24 घंटे अपने साथ है, तो जानवर के बाल कहाँ से गिनेगा? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी बड़ी, ये देखो फजीलत है कि जितने जानवर के बदन पर बाल हैं, और ऐसा भी नहीं अगर एक जानवर के अंदर 7 आदमी हैं तो उनके बालों को डिवाइड किया जाएगा, ऐसा नहीं, बल्कि इस जानवर के ऊपर जितने बाल हैं इतने एक आदमी को नेकी मिलेंगी, 7 आदमी को ऐसा नहीं इसमें से डिवाइड किया जाएगा, बल्कि इसके ऊपर जितने बाल हैं सबको बराबर बराबर नेकी मिलेंगी। जिस तरह अब ये बात ऐसे समझ में नहीं आती, व्हाट्सअप है, व्हाट्सअप पर ग्रुप में कितने लोग हैं? 500 लोग हैं। अगर मैंने कोई वीडियो डाली तो 500 के पास पहुँच गई? ऐसा नहीं थोड़े बहुत कट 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 सबके पास पहुँचती है, ऐसा हुआ कभी? वो एक वीडियो 500 आदमी के पास पहुंच गई। ऐसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस एक जानवर के जो बाल के बदन पर जितने बाल हैं सबको बराबर बराबर नेकियां मिल जाएंगी। लेकिन देखो हर मजहब में कुर्बानी है। आजकल तो लोग बदनाम करने के वास्ते, दुश्मनी में, हसद के वास्ते ऐसा बोलते हैं, वरना हर मजहब में कुर्बानी है। क्यों हर मजहब में कुर्बानी क्यों है? क्योंकि अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं वाली कुल्ली उम्मतिन जानना, कि हर उम्मत के अंदर कुर्बानी है। हर उम्मत के लोग किसी ना किसी जानवर को ज़िबा करना ये समझते हैं कि हमारा अल्लाह या हमारा भगवान या हमारा ईश्वर खुश होगा, हर मज़हब के अंदर। अब जो चंद साल से ऐसा चला है ये तो सिर्फ एक हसद है, दुश्मनी है, दुश्मनी की वजह से, वरना आप उठाकर देख ले कितने लोग कुत्ते बिल्लियों की जो है बलि चढ़ा रहे हैं, कितने लोग मंदिर के अंदर बकरों की बलि चढ़ा रहे हैं, बैल की बलि चढ़ा रहे हैं, गाय और भैंसों की बलि चढ़ा रहे हैं, हालांकि इतना तो ये तो जानवर है। बाज़ लोग तो ऐसे हैं गैर मुस्लिमों के अंदर जिन्होंने अपने बच्चों की बलि चढ़ाई है, अपनी औलाद की बलि चढ़ाई है, बस ये आप क्यों मना करते हैं? अब तो एक दुश्मनी, एक हसद फैल गया है जिसकी वजह से लोग बोलते हैं, ऐसा नहीं है। वरना हर उम्मत के अंदर हज़रत आदम, सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया के अंदर आए, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने फरमाया अतलु अलैहिम नबा इब्नै आदम बिलहक, के हज़रत हुदू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके फरमाया कि इन लोगों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों का वाक़िया सुनाया जाए, कि उनके बेटों ने कुर्बानी पेश की, एक का नाम हाबेल था, एक का नाम काबेल था। जो हाबेल है उन्होंने दुम्बा मेंढा पेश किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसको कबूल फरमा लिया, काबेल ने गल्ला पेश किया तो अल्लाह ने कबूल नहीं फरमाया। जब अल्लाह ने कबूल क्यों नहीं फरमाया? उसके दिल में खोट था। आज भी अगर किसी के दिल में अंदर खोट है, नियत ख़राब है, उसकी नियत में खोट है, और वो जो है शो के वास्ते, दिखावे के वास्ते, रिया के वास्ते अगर कुर्बानी करना चाहता है, तो ऐसे आदमी की अल्लाह कुर्बानी कबूल नहीं फरमाएंगे, जिस तरह वहाँ पर काबेल की कुर्बानी कबूल नहीं हुई। अब काबेल की कुर्बानी इसलिए कबूल नहीं हुई कि उसके दिल में खोट था, उसकी नियत में फुतूर था, उसकी नियत अच्छी नहीं थी, लेकिन उसने दुश्मनी किससे निकाली? अपने भाई हाबेल से निकाली, कि भाई मेरी कुर्बानी कबूल नहीं हुई, तेरी होगी लेकिन मैं तुझे कत्ल कर देता हूँ।
तो उन्होंने क्या कहा, इन्नमा तकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, ए मेरे भाई जो कुर्बानी कबूल होती है तो मुत्तकी लोगों की कबूल होती है, मैं तो मुत्तकी हूँ इसलिए मेरी कबूल हो गई, तू भी मुत्तकी हो जा। उन्होंने कहा कि मुत्तकी मुत्तकी मुझे बनना नहीं है, मुझे तो बस तुझे कत्ल करना है। आज भी कुछ लोग ऐसे हैं कि मुझे अपनी नियत को दुरुस्त करना नहीं है, बस मुझे उस आदमी से महंगा बकरा लेके आना है, उस आदमी से महंगा जो है बैल लेके आना है, उस आदमी से महंगी कुर्बानी करनी है, उस आदमी के बकरे में अगर 15 किलो गोश्त है तो मैं ऐसा बकरा लेकर आऊंगा जिसके अंदर 25 किलो गोश्त होगा। नियत से फर्क नहीं, नियत को देख रहे नहीं, यहाँ पर नियत देखना है। तो काबिल की नियत में फ़र्क आया तो अल्लाह ताला ने उसको उनके उसके जो गल्ला था उसको कबूल नहीं फरमाया, अब उसने जो है अपने भाई को कत्ल कर दिया कुर्बानी यहाँ पर। तो मालूम हुआ कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर यहाँ तक भी जो है कुर्बानी आई है, हर उम्मत के अंदर कुर्बानी है। उसके बाद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अल्लाह तबारक व तआला ने चार इम्तिहान लिए, जिन चार इम्तिहानों में आप जो है अल्लाह तबारक व तआला ने आपको अपना दोस्त बनाया। कोई इतने सारे नबी हैं, कोई किसी नबी में अल्लाह का कोई खलीलुल्लाह नहीं है, सिर्फ एक वाहिद नबी है जो खलीलुल्लाह है। वो क्यों? क्योंकि अल्लाह ने आपके चार इम्तिहान लिए, उन इम्तिहान में उन आजमाइश में आप पास हो गए तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको खलीलुल्लाह बनाया। पहला इम्तिहान क्या है? पहला इम्तिहान ये है कि आग में कूद जाओ, कूद गए। दूसरा इम्तिहान आपने वाकई सुने हुए, दूसरा इम्तिहान ये है कि जब आपके जो है औलाद नहीं थी, आपने दुआ की तो इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए, तो दूसरा इम्तिहान ये था कि आप अपने बच्चों को जंगल में छोड़ दो, जंगल में छोड़ दिया। तीसरा इम्तिहान क्या है कि आप जो है अपने बेटे की कुर्बानी करें, कुर्बानी की। चौथा इम्तिहान ये है कि आप अकेले बैतुल्लाह को तामीर फरमाएं, अकेले बैतुल्लाह को तामीर। यहाँ घर का अगर बाथरूम बनाना पड़ जाए तो उसमें दो मिस्त्री, चार पांच लेबर और इतने सारे आदमी होते हैं जब एक बाथरूम बनता है, और यहाँ पर अकेले हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह की तामीर फरमा रहे। चार इम्तिहान है जिसमें से तीसरा इम्तिहान क्या है, वो कुर्बानी का है। जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपना शहर इराक़ छोड़कर, बाबुल छोड़कर फिलिस्तीन के अंदर आ गए, फिलिस्तीन में आपको रहते हुए 86 साल हो गए, आपकी उम्र 86 ईयर्स की हो गई, आप बुढ़ापे के करीब आ गए। जब आप बूढ़े हो गए और आपका बुढ़ापा आ गया तो आपने अल्लाह ताला से दुआ की, या अल्लाह औलाद नहीं है क्या करूं। और एक दिन आप अपनी बीवी के साथ बैठे हुए हैं, बीवी से गुफ्तगू कर रहे हैं, बीवी से बैठकर बात कर रहे हैं, हमारी औलाद नहीं है, काश कि हमारी औलाद भी होती, अब मेरा इंतकाल हो जाएगा, हमारे बाद कौन होगा जो हमारी नस्ल को चलाएगा। तो हज़रत सारा जो आपकी बीवी हैं उन्होंने कहा कि जो मुझे एक बादशाह ने अपनी बेटी गिफ्ट में दी है जिनका नाम हाजरा है, तो आप ऐसा कर लें, मेरी उम्र तो ज़्यादा हो गई, वो जवान है, उनसे शादी कर लें, हो सकता है उनसे बच्चे हो जाए। तो हज़रत सारा के कहने पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हाजरा से शादी की। अब शादी करने के बाद दुआ मांग रहे हैं, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, क्या दुआ मांग रहे हैं, या अल्लाह मुझे औलाद तो अता फरमा लेकिन नेक औलाद अता फरमा। यहाँ भी लोग औलाद मांगते हैं लेकिन नेक औलाद नहीं, मेरे को बेटी छोड़ा, अल्लाह मेरे को बेटी नहीं होना, बेटी छोड़ा, बेटी छोड़ा। बेटे हो गए पाँच, लेकिन जब वो बड़े हो गए बाप को घर से निकाल कर बाहर भगा दिया, क्या करता पाँच बेटों का। बेटे तो हो गए लेकिन बेटे पैदा हो फिरौन की शक्ल में, क्या करेगा। बेटा पैदा हो गए नमरूद की शक्ल में। तो इसलिए अल्लाह से ना बेटा मांगना है ना बेटी मांगना है, अल्लाह से औलाद मांगना है, नेक औलाद। अल्लाह तो बेटा दे या बेटी दे, जो देना है दे, लेकिन नेक दे। जिस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे हैं, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, या अल्लाह मुझे औलाद तो चाहिए लेकिन नेक औलाद चाहिए। लेकिन उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम, अल्लाह ताला ने खुशखबरी सुनाई कि हम तुम्हें खुशखबरी देते हैं एक बेटे की जो नेक होगा। बेटे की खुशखबरी सुनाई जो नेक होगा। अब बेटे कौन हो गए? इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हो गए। इस्माइल अलैहिस्सलाम होने के बाद अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हुक्म आया कि इनको जंगल में छोड़ दो। जंगल में छोड़ दिया। रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रियति बिवादिन ग़ैरि ज़ी ज़रअ इन्द बैतिकल मुहर्रम, ऐसे जंगल में जहाँ कोई इंसान नहीं रहता है, जहाँ कोई बस्ती नहीं है, जहाँ कोई परिंदा नहीं रहता है, जहाँ कोई जानवर चरिंदा कुछ नहीं रहता है, वहाँ पर छोड़ दिया। आज वो बड़े हो गए, फलम्मा बलगा माउसाया क़ाले अबू नय्य, फलम्मा बलगा माउसाया, जब वो जवान हो गए, जब वो अपने वालिद साहब के साथ चलने के लायक हो गए। वालिद साहब के साथ आदमी कब चलता है? जब 13-14 साल का हो जाता है, थोड़ा जवान जब हो गए तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ख्वाब आया, यानी ये अल्लाह की आजमाइश है। अल्लाह आजमाना चाहते हैं कि पैसों से ज़्यादा मोहब्बत है। आज भी अल्लाह ताला कुर्बानी के ज़रिए से हर मुसलमान को आजमाना चाह रहे हैं कि पैसों से ज़्यादा मोहब्बत है या मुझसे ज़्यादा मोहब्बत है। 3-4 हज़ार की कुर्बानी करता है या बहाना लगाकर पतली गली से निकल लेता है। आज भी कुछ लोग जो है वो बहाना लगाते हैं, शादी करा 10 लाख की, बहाने नहीं लगाया। शॉपिंग करा हर साल, इतनी शॉपिंग, इतने पैसे खर्चा करा, लेकिन बहाने नहीं। लेकिन जब कुर्बानी का वक्त आता है तो बहाने लगाता है, मैं मकरूज हूँ, मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है, ये कुछ भी नहीं है, ये बस अल्लाह ताला को तेरी कुर्बानी पसंद नहीं है, अल्लाह चाहते नहीं तो कुर्बानी करे। इसलिए बचने का ना सोचे, बल्कि खुशकिस्मत समझे अपने आप को कि मेरी खुश नसीबी है कि मैं भी अल्लाह के यहाँ अपना एक जानवर जो है कुर्बानी पेश कर रहा हूँ कि अल्लाह मेरी इस कुर्बानी को जो है कबूल फरमा। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने आजमाया, कहाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहाँ पर हैं? फिलिस्तीन के अंदर हैं। ख़्वाब फिलिस्तीन के अंदर आता है,
कहाँ आया ख्वाब? फिलिस्तीन के अंदर ख्वाब आया। पहला ख्वाब कब आया? 8 तारीख को आया, 8 जिलहिज्जा को, जिसको यौम तरविया बोलते हैं, यौम तरविया बोलते हैं जिसको, यानी शक का दिन, यानी जब पहली मरतबा आपको ख्वाब आया कि आप अपने बेटे को ज़िबा कर रहे हैं, तो आपने सोचा हो सकता है शैतान की तरफ से हो, इसलिए सारे दिन शक में रहे। 8 तारीख, 9 तारीख को फिर ख्वाब आया जिसको यौम अरफा बोलते हैं, पहचानने का दिन, उस दिन आपने पहचान लिया कि ये ख्वाब शैतान की तरफ से नहीं है, ये ख्वाब शैतान की तरफ से नहीं है, आपने पहचान लिया। 10 तारीख को यौम नहर बोलते हैं, कुर्बानी का दिन। 10 तारीख को फिर ख्वाब आया, इस दिन आपको पक्का यकीन हो गया कि मुझे जो कुर्बानी करना है अपने बेटे की ही कुर्बानी करना है, किसी और की कुर्बानी नहीं करना है। अल्लाह जो कुर्बानी मांग रहे हैं मुझसे, मेरे बेटे की कुर्बानी मांग रहे हैं। अब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फिलिस्तीन से चले, कहाँ से? फिलिस्तीन से चले मक्का। यह अब ये फिलिस्तीन से मक्का 3000 किलोमीटर दूर है, 3000 किलोमीटर दूर आ रहे हैं अपने बेटे को ज़िबा करने। यहाँ हम लोग अपने जानवर को ज़िबा करने 3 किलोमीटर भी नहीं जा रहे। कसाब को दे दिया, वो पता नहीं कैसा कुर्बानी कर रहा, कराए कि नहीं करा, कहीं किसी को पैसे दे दिए, मालूम हुआ कि फलां जगह 2000 में दे दो भाई 2000, वहाँ हो रही नहीं हो रही, कौन कर रहे, कुछ मतलब नहीं है। हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए फातिमा को, ए फातिमा, फातिमा को बुलाया घर से, फातिमा को बुला के लाओ। हजरत बिलाल फातिमा को बुला के लेके आए, फातिमा ने फरमाया रसूलल्लाह क्या है कि यहाँ पर हाजिर रहो, यहाँ पर तुम्हारा जानवर कुर्बान हो रहा है, तुम यहाँ पर हाजिर रहो। यहाँ हुजूर फातिमा को फरमा रहे हैं और यहाँ जो है हम बचना सोचते हैं कि 2000 रुपये वहाँ उत्तर प्रदेश में यूपी में 2000 रुपये में, चलो भाई वहाँ दे दो, कभी गया नहीं, कभी देखा नहीं, कभी जानता नहीं, पहचानता नहीं, 2-3 हज़ार, इसलिए अपने सामने कुर्बानी कराएं। 2000-3000 महंगे गए तो परवाह नहीं, लेकिन सामने तो है, सामने तो है। तो यहाँ रसूल, यहाँ हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सलाम फिलिस्तीन से आ रहे हैं 3000 किलोमीटर दूर अपने बेटे को ज़िबा कर रहे हैं। किस तरह आए होंगे, कितने दिन में आए होंगे, कितने साल लगे होंगे, अल्लाह ही जानता है कैसे कैसे आए। अब यहाँ आए, आने के बाद बेटे से कहा, बेटे से पहले बीवी से कहा कि मैं अपने बेटे को, वो हमारे बेटे को ज़रा तैयार कर दो, मैं अपने बेटे को अपने दोस्त के घर पर दावत में लेके जा रहा हूँ। तो उन्होंने तैयार किया, सुरमा लगाया, नहलाया धुलाया, नए कपड़े पहनाए, चले गए। अभी कहा नहीं, सिर्फ चल दिए। अब शैतान के पेट में दर्द हुआ। शैतान जो है इतनी आसानी से किसी को अच्छा काम नहीं करने देता है, इसलिए हमारे ऊपर भी शैतान बड़ा हावी है। 2 रकात नमाज जुमे की पढ़ लिया तो अब मौल साहब इसको चोर नज़र आता, इन्हें सबसे पहले मौल साहब को गाली देता है। 2 रकात नमाज पढ़ने को अपने आप को वरना समझे कि बड़ा तुर्रम खान हूँ, बड़ा 30 मार खाऊँ। अब शैतान के पेट में दर्द हुआ, शैतान हाजरा के पास आया, क्या कुछ खबर भी है तुम्हारे बेटे को कहाँ लेकर गए हैं? कहाँ मालूम है, दावत में गए हैं दोस्त के यहाँ, दावत वावत में नहीं गए, बेटे को ज़िबा करने गए हैं। अब हज़रत हाजरा ने कहा, देखो हज़रत हाजरा का अजीब जवाब सुनो आप, हमारी आज की औरत रहती अच्छा तो वो क्या जवाब देती है बोलता हूँ। तो हज़रत हाजरा ने कहा कि अच्छा, ऐसा कभी हुआ है किसी बाप ने अपने बेटे को ज़िबा किया, ये कैसे हो सकता है? उन्होंने कहा कि हुआ तो नहीं है लेकिन आज होगा। आज क्यों होगा? आज इसलिए होगा कि आज उसको अल्लाह का हुक्म है, तुम्हें मालूम है तुम्हारा शोहर जो है इब्राहिम वो नबी हैं, तो अल्लाह की तरफ से हुक्म है कि उनको अपने बेटों को ज़िबा करो। उसने कहा अरे अरे अरे, ये तो मुझसे गलती हो गई। अब शैतान खुश हुआ, शैतान क्या सोचा, इन्हें चीखेंगी चिल्लाएंगी रोल मचाएंगी और वहाँ जाएगी छीनेगी बच्चों को और वो करेगी वावेला मचाएगी और पूरी बस्ती को जमा करेगी, क्योंकि वहाँ तो जब तक बस्ती बच चुकी थी तो बस्ती को जमा करेगी। उन्होंने कहा कि ये तो मुझसे गलती हो गई। कहा किस तरह? कि गलती इस तरह हो गई, मुझे बता के जाते तो मैं भी साथ में जाती, मैं भी हाथ पकड़ती, पैर पकड़ती, मैं भी गला पकड़ती, अकेले किस तरह कुर्बानी करेंगे जब अल्लाह ने मांगी, तो मैं भी साथ में कुर्बानी कराती। अब शैतान हैरान हो गया। अब आज की अगर औरत रहती तो क्या बोलती, अरे नालायक नाशपीटा इतने दिन में आया और बदबख्त इतने दिन में आया और आज ही बेटे को ज़िबा कर रहा है। और आजकल तो आदत यह है कि औरत जब तक बच्चों को बाप के खिलाफ भड़काती है, जब तक भड़काती नहीं उसको जो है चैन नहीं मिलता है। तो ऐ औरत को चाहिए कि वो पीछे से अपने शोहर की तारीफ बच्चों के सामने करे। शोहर को चाहिए जब उसकी बीवी ना हो तो पीछे से अपने बच्चों के सामने अपनी बीवी की तारीफ करे, तो जब उनकी दिल में मोहब्बत बैठेगी। यहाँ क्या है, यहाँ जब शोहर चला गया पूरे दिन बीवी अपने बच्चों के सामने शोहर की बुराई करती रहती करती रहती करती रहती करती रहती। अब फिर वो सोचती है कि बच्चे मेरे फरमाबरदार होंगे, बच्चे बाद में उसके भी फरमाबरदार नहीं होते, दोनों में से किसी के भी फरमाबरदार नहीं होते। तो चाहिए बच्चों को औरत की गैर मौजूदगी में मर्द तारीफ़ करे, मर्द की गैर मौजूदगी में औरत तारीफ़ करे बच्चों के सामने, तो उन दोनों की इज्जतें बच्चों की नज़र में ऊपर आएगी। तो यहाँ हज़रत हाजरा ने क्या कहा कि मैं भी साथ में जाती हाथ पैर पकड़ती तो मुझसे गलती हो गई। अब इधर शैतान जो है परेशान हो गया, ये क्या हुआ, ये तो उल्टा मामला हो गया। अब इधर जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास गया शैतान, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जाकर शैतान ने कहा कि ये तो शैतान का ख्वाब है, तुम क्यों इस ख्वाब पर अमल करना चाहते हो, छोड़ो इस ख्वाब को। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसको 7 मरतबा कंकरी मारी, 3 मरतबा जो है 7-7 कंकरी मारी। तो अल्लाह को उनका कंकरी मारना, देखो हज उससे पहले भी था, लोग उससे पहले भी हज करने जाते थे लेकिन कंकरी नहीं मारते थे,
अब आज तक किसी ने कंकरी मारी भी नहीं और अल्लाह ने उनको कहा भी नहीं, उन्होंने खुद से कंकरी मारी, लेकिन खुद से जो कंकरी मारी अल्लाह ने उसको अमल को इतना पसंद फरमाया कि आज जब हाजी हज करने जाएगा, कितना भी बड़ा हाजी हो, चाहे वो मौल साहब हो, मुफ्ती साहब हो, आम आदमी हो, हाफिज़ साहब हो, साहबा हो, ताबईन हो, नबी हो, लेकिन उनको हुक्म यह है कि तुम भी इसी तरह कंकरी मारो जिस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कंकरी मारी है। आज वहाँ कुछ भी नहीं है, खाली पत्थर है, लेकिन बस अल्लाह ने चाहा और अल्लाह को ये पसंद है, उनकी अदा पसंद आई, बस पत्थर को मार रहे हैं। कितने लोग तो जो है वो ईमान से कुछ समझ में नहीं आ रहा, ईमान ही छोड़ दिया, क्या पत्थरों को मार रहे हैं भाई। हमें ये देखना नहीं है पत्थर क्या है, हमें तो ये देखना है अल्लाह का हुक्म है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है, बस हमें वो काम कर गुजरना है। तो उनका ये अमल इतना पसंद आया कि शैतान को इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कंकरी मारी, आज भी कंकरी वहीं पर उसी जगह पर जहाँ जहाँ उन्होंने कंकरी मारी, आज भी उसी जगह पर जो है कंकरी मारी जाती है। और एक कंकरी मारने पर एक कबीरा गुनाह माफ़ होता है, एक इतना बड़ा गुनाह माफ़ जिस गुनाह की वजह से आदमी जहन्नुम में चले जाए, एक कंकरी मारने पर इतना बड़ा कबीरा गुनाह माफ़ होता है। अब शैतान यहाँ भी हैरान हो गया, अब शैतान इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास आया, इस्माइल अलैहिस्सलाम को बहकाया, तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने वालिद साहब से कहा, तो वालिद साहब ने उनको बताया ऐसा शैतान के बारे में, तो कंकरी मारी ख़त्म। अब जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर मकाम नहर जहाँ मीना है, मीना में एक मकाम नहर है जहाँ हाजी कुर्बानी करते, वहाँ लेकर आए, अभी बताए नहीं, यहाँ ला कर उनको बता रहे हैं क्या कहा, या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम, कि मेरे बेटे मैंने एक ख्वाब देखा है। क्या कहा बेटे, कहा यहाँ तो आजकल वाली साहब ऐसे जालिम वाली साहब है कि अपने बेटे को बेटा कहने तैयार नहीं है, वाली साहब गाली देके बात करता है, जो वाली साहब अपने बेटों से गालियाँ देकर बात करता है, अब ये सोचे कि उसके बेटे उसकी इज्जत करें, ऐसा नहीं हो सकता है। जाम के पेड़ पर जाम ही लगते हैं, जाम के पेड़ पर कभी जामुन नहीं लगते, अनार के पेड़ पर कभी माउस नहीं लगते, आम के पेड़ पर कभी माउस नहीं लगते। तो जो आदमी जैसा बोएगा वैसा काटेगा। यहाँ क्या फरमा रहे हैं, इन्नी काले या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम, कि मैंने एक मेरे बेटे मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, अन्नी अजबहू का फंजूर मादा तरा, बता तेरी क्या राय है, राय ये नहीं पूछ, ये नहीं कहा कि चलो भाई चल लेट तुमने कुर्बान करना है, कहा कि तेरी क्या राय है, फंजूर मादा तरा, तू बता तेरी क्या राय है, क्या मैं तुझे ज़िबा कर सकता हूँ, मैंने ख्वाब ये देखा है कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ और अल्लाह ताला चाहते हैं कि मेरे हाथों से तू ज़िबा हो, अब तू बता फंजूर मादा तरा तेरी क्या राय है। अब उन्होंने कहा काल या अबतिफल मातूमर सतजिदूनी इंशाअल्लाहु मिन साबिरीन, काल या अबतिफल, देखो यहाँ पर जो लफ्ज़ है ना काल या अबतिफल होना चाहिए था, लेकिन यहाँ इब्राहिम इस्माइल अलैहिस्सलाम ने इतनी जल्दी कहा या अबतिफल, यानी या अबतिफल होना चाहिए था, लेकिन कहा या अबतिफल कि अब्बाजान जल्दी कर गुजरिए, कुछ भी नहीं सोचा है कि जो मेरे वालिद साहब बोल रहे हैं वो सच है, यहाँ वालिद साहब की राय सुनने तैयार नहीं है बच्चा। ये बोलता है कि बेटा अगर ज़रा बड़ा हो गया तो बोलता है कि वालिद साहब मेरा खुसट हो गया, इसको नहीं मालूम भाई इसके बाल सफ़ेद वैसे हो गए क्या, इसने पूरी ज़िंदगी खपाई है, तुझे जवान क्या है, जब तुझे पेशाब करना नहीं आता था इन्हें हाथों में लेकर तेरा पखाना पेशाब धोता था, इतना जवान कर दिया है, आज जवान होने के बाद बेटा बोलता है मेरा बाप खुसट हो गया, इसको कुछ भी नहीं मालूम, सब कुछ मेरे को मालूम। और यहाँ क्या फरमा रहे, या अबतिफल जो आपको हुक्म मिला है, जो आपको करना है आप कर गुजरिए, आप सच हैं, मुझे कुछ भी नहीं मालूम, या अबतिफल मातूम सतजिदून इंशाअल्लाह मेरे साबिरीन, आप घबराए ना, आप डरे ना, आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे, मैं भागूंगा नहीं, मैं यहाँ से जाऊँगा नहीं कहीं, आप कर गुजरिए। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम को लिटाया, जब लिटाने लगे तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने चार बातें बोली। देखो वालिद साहब की उम्र कितनी है, 86 साल की उम्र में तो इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए और यहाँ 13 साल के हैं, तो 86 के बाद 13 साल लगाए तो 99 ईयर्स होते हैं, 99 ईयर्स का एक आदमी कितना बूढ़ा बुजुर्ग आदमी होता है, इतना आदमी तो अपने हाथों से जो है सब्जी तरकारी नहीं कर सकता, यहाँ इतना बूढ़ा आदमी अपने यहाँ इब्राहिम असलम, बहुत सारे लोग ये सोचते हैं इब्राहिम असलम को पहले ही मालूम था, इब्राहिम असलम को नहीं मालूम था आगे क्या होने वाला है, उनको तो ये मालूम था कि मेरी बेटी की कुर्बानी अल्लाह ने मांगी है, लिहाजा मुझे तो अपनी बेटी की कुर्बानी करनी है, उनको कुछ भी मालूम नहीं था आगे क्या होने वाला, कुछ भी नहीं मालूम, बस वो अपने बेटे की कुर्बानी कर रहे हैं। कितनी उम्र है, 99 ईयर्स की उम्र है, हाथ उस जमाने उस उम्र में तो हाथ भी कांपते हैं, हाथ भी। तो अब यहाँ पर जब लिटा दिया गया तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने चार बात बोली है, छोटे बच्चे देखो इनकी जो गुफ्तगू है, अल्लाह ताला को इतनी गुफ्तगू वो पसंद आई कि अल्लाह ने उसको कुरान में नाजिल फरमाया, फलम्मा असलमा वतल्लहु लिल्जबीन, कि जब उन्होंने यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को पेशाने के बल लिटा दिया तो उन्होंने चार बात कही। पहली बात ये है, पहली बात क्या कहा कि आप ऐसा करें अपने आंखों पर पट्टी बांध लें,
आप अपनी आंखों पर पट्टी बांध लें अब्बा जान, कहीं ऐसा ना हो कि मैं आपकी इकलौती औलाद हूँ, कि आपकी नज़र जब मेरी नज़र पर पड़ेंगी, आपकी आंखें मेरे चेहरे पर पड़ेंगी, तो आप ऐसा ना हो कि आपके हाथ कांपने लगे, आप कुर्बान ना कर सके। आप अपनी आंखों पर पट्टी बांध ले। और दूसरा ये कहा कि मेरे वालिद, काश के तुम मुझे पहले बताते तो मैं अपनी वालिदा को आखिरी सलाम बोल के आता। अब मैं आपको सलाम बोल रहा हूँ, मेरा सलाम मेरी वालिदा को बोल देना। दूसरी बात यह है कि मुझे उल्टा लेटाएं, उल्टा लेटाएं। अगर मुझे सीधा लेटाएंगे तो मेरे खून से, मेरे गले से जो खून निकलेगा वो आपके कपड़ों पर गिरेगा और आपके कपड़े नापाक हो जाएंगे। मैं नहीं चाहता कि मेरे खून से आपके कपड़े गंदे हों, और उस खून को जब मेरी वालदा देखेगी तो मेरी वालदा को बड़ी तकलीफ़ होगी। तो आप ऐसा करें, मुझे उल्टा लेटा दें। और चौथी मेरी वसीयत ये है कि मेरा कुर्ता निकाल दे, ये मेरा कुर्ता मेरी वालदा को ले जाकर दे दे, कि जब मैं कुर्बान हो जाऊँगा, जब मैं ज़िबा हो जाऊँगा, जब भी मैं अपनी वालदा को मेरी याद आएगी तो मेरा कुर्ता देख कर मुझे याद कर लेगी। तो अल्लाह को उनकी बातें इतनी पसंद आई तो अल्लाह ने कुरान करीम में नाज़िल फरमाया कि फलम्मा असलमा वतल्लहु लिलजबीन, जब उन्होंने पेशानी के ऊपर लेटा दिया, सीधा नहीं बल्कि ये सीधा। अब ऐसा नहीं है, अब कोई आदमी पीछे से जानवर की कुर्बानी अब नहीं होगा, वो उनकी बात थी। उन्होंने इसलिए कि उनके जज्बात थे, वो उनके ऐसे जज्बात थे कि यहाँ एक आदमी अपने घर में बकरा जो कुर्बानी करता पालता नहीं है, दो तीन दिन पहले लेकर आता है। आप ऐसा करें, छः महीने पहले बकरा लेकर आएं, या अपना पालतू बकरा ज़िबा करें। जब पालतू बकरा ज़िबा करते हैं तो वो ज़िबा करने से पहले पहले घर के सारे लोग रोने लगते हैं, इतनी मोहब्बत हो जाती है एक जानवर से इतनी मोहब्बत हो जाती है। नहीं तो आप पाल कर देखें। और यहाँ अपने बेटे को ज़िबा किया जा रहा है। तो जब उन्होंने उल्टा लिटाया और अपनी आँखों पर पट्टी बांध ली तो छुरी चला रहे हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला ने छुरी और उनके गर्दन के दरमियान ऐसा एक पीतल और तांबा हाइल कर दिया कि वो छुरी उनको टच नहीं होती है, छुरी टच नहीं होती। ये छुरी पर जोर लगा रहे हैं और अपना घुटना उनके जो यहाँ पर रखा है, अपने उनके कमर पर रखा है इस्माइल सलाम की, और छुरी पर पूरा वजन दिया। अब छुरी चलती नहीं है, परेशान हो गए, उन्होंने छुरी को फेंका, छुरी को धार लगा रहे, छुरी को फेंक रहे, फिर धार लगा रहे, फिर काट रहे। अब छुरी के अंदर से आवाज़ आती है कि तुम खलीलुल्लाह हो, एक जलीलुल्लाह, एक जलील भी है। खलील की आवाज़ ये है काट, लेकिन एक जलील है जो ये कहता है कि नहीं काट, मैं किसकी बातें मानूँ, मैं किसकी बात मानूँ, लिहाजा मुझे उसकी बात माननी है जो तुमसे बड़ा है। तो इस इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने गुस्से में काट रही ने छुरी को ज़ोर से, तो जब छुरी को ज़ोर से चलाया तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम छुरी को चला रहे हैं, ऊपर से जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने भेजा। क्या कहा? अल्लाह तबारक व तआला ने उस आवाज़ को जो अल्लाह ने उस वक्त आवाज़ निकाली, वनादेनाहु अय्या इब्राहिम, हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पुकारा, वनादेनाहु अय्या इब्राहिम कद सद्दक्तर रुया इन्ना कदालिक नजिल मुहसिनीन, कि आपने अपने ख्वाब को सच करके दिखाया, आपने अपने ख्वाब को। अब ये आवाज़ आ रही है और यहाँ काट रहे हैं, गर्दन कट गई। अब इनको नहीं मालूम किसकी गर्दन कटी है, आंखें बनी हुई है। जब आंखों से पट्टी हटाई, सोचा मेरा बेटा ज़िबा हो गया है, तो देखा कि बेटा सामने खड़ा हुआ है, जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनको लेकर खड़े हुए, यहाँ पर एक दुम्बा है। जैसा बेटे को देखा तो खुश नहीं हुए, ऐसा नहीं कि खुश हो गए ही मेरा बेटा बच गया, ऐसा नहीं, बल्कि देखा तो आप एकदम से नाराज़ हो गए और अल्लाह से बात की, या अल्लाह क्या मेरी कुर्बानी आपको पसंद नहीं आई, मेरी कुर्बानी आपको पसंद नहीं आई। तो आगे अल्लाह ने फरमाया, व फदीना हूँ बिदिबिन अदीम इन्हा बलाउल मुबीन, व फदीना हूँ बिदिबिन अदीम, जो आपने काम किया है बहुत बड़ा काम है, छोटा काम नहीं है, ये बहुत बड़ा काम है जो आपने किया है, छोटा काम नहीं है। व फदीना हूँ बिदिबिन अदीम, हमने इस मेंढे के बदले, इस दुम्बे के बदले आपके जो है बेटे को बचा लिया है। हमें आपसे आपके बेटे को ज़िबा कराना मकसद नहीं था, हमें तो आपकी आजमाइश मकसद थी, आपका इम्तिहान लेना मकसद था कि आपको अपनी औलाद से ज़्यादा मोहब्बत है, हमसे ज़्यादा मोहब्बत है। तो अल्लाह ताला अब भी यही देखना चाहते हैं कि तुम्हें जो बैंक में पैसे भरे हुए हैं लाखों रुपए, इन लाखों रुपए से ज़्यादा मोहब्बत है, या एक छोटा सा जानवर से अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करना अल्लाह के लिए करते हो, अल्लाह से ज़्यादा मोहब्बत है, पैसों से ज़्यादा मोहब्बत है, ये भी अल्लाह ताला देखना चाहते हैं, नेतों को देखना चाहते हैं। इसलिए जिस आदमी पर कुर्बानी है, अब वो कुर्बानी करने की कोशिश करे। अब ये जो मेंढा था, ये जो मेंढा जो ज़िबा किया, उस ज़माने में ऐसा नहीं था कि उस ज़माने में अब जिस तरह भाई जानवर को ज़िबा कर दिया खा लो, ये खाने का उस ज़माने में नहीं था। उस ज़माने में तो अपने हाथ जो जिस तरह मैं अभी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों को वाकया बता रहा था कि उस ज़माने में क्या करते थे, अपने जानवर को ले जाकर पहाड़ों पर रखते थे, ऊपर से एक आग आती जला देती थी, ऊपर से आग आती जला देती थी, जिसका जल गया उसका कबूल हो गया, जिसका नहीं जला उन्हें रुस्वा हो गया, जलील हो गया, सारे लोग उसको ताना देते, गालियां देते थे, सारे लोग उसको जलील करते थे कि तेरी नीयत में खोट है, तेरी नीयत में फुदूर है, कि तेरी नीयत अच्छी नहीं है। आज मालूम में नहीं हो रहा किसका कबूल हुआ किसका नहीं हुआ। क्या करना? ज़िबा करना है, ख़ुद भी खाना है और रिश्तेदारों को गरीबों को भी खिलाना है। अगर वो मामला होता, इसी तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यहाँ पर जब मेंढे को ज़िबा किया तो नहीं मालूम, उस वक्त भी खाने का निज़ाम नहीं था, उस वक्त भी खाने का कोई निज़ाम नहीं था। तो इस तरह उन्होंने क्या काम किया, ज़िबा करने के बाद जंगलों में रख दिया, चरिंदे और परिंदे आए उसको खा गए, उसका जो सर था, इस मेंढे का जो सर था वो काबे में लटका दिया।
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक भी वो सर, इस मेंढक का सर काबे में लटका हुआ था, लेकिन हुजूर के जाने के बाद हज्जाज बिन यूसुफ एक बादशाह है, उस बादशाह के ज़माने में बैतुल्लाह शरीफ में आग लग गई, बैतुल्लाह शरीफ में आग लगी। वो किस तरह आते आग लगी वो एक लंबा वाक़या है। तो आग लगी, उस आग में जब वो आग लगी बैतुल्लाह शरीफ के अंदर, तो उस आग लगने की वजह से ये मेंढक का सर भी जो है जल गया। अब तक ये मेंढक का सर यहाँ पर मौजूद था। अब ये मेंढक कौन सा था? ये मेंढक वो था जो हज़रत इब्राहिम, जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हाबेल ने मेंढक पेश किया, अल्लाह ने उस मेंढक को कबूल फरमाया, उसको जन्नत में अल्लाह ताला ने जब पाला, जन्नत में उसकी परवरिश की और उसको मोटा ताज़ा किया इस वाकये के लिए। तो वहाँ से अल्लाह तबारक व ताला ने उतारा कर इनके लिए उसी मेंढक को उतारा, उसी मेंढक की हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो है कुर्बानी की। तो कुर्बानी का मकसद सिर्फ यही है कि अल्लाह देखना चाहते हैं कि तुझे पैसों से ज़्यादा मोहब्बत है या तुम मेरे हुक्म को मानता है। और देखो जो ये जो महीना शुरू होने वाला है, ज़िलहिज का महीना शुरू होने वाला है, ज़िलहिज के 10 दिन की फजीलत जो है, जो ज़िलहिज के 10 दिनों में, ज़िलहिजा के जो 10 दिन है, अब इन 9 दिनों के अंदर, 10वां दिन तो 10वें दिन तो बकराईद है, इन 9 दिन के अंदर जो आदमी एक रोज़ा रखता है उसको एक साल के रोज़े का सवाब मिलता है। एक रोज़ा, एक साल के रोज़े का सवाब। अब ये एक ज़िलहिजा रोज़ा कब से रखना है? अगर ज़िलकायदा का महीना 29 का हुआ तो 20 जून को पहली तारीख होगी, 20 जून मंगल को पहली तारीख होगी, 28 जून बुध तक, चार शंबर तक आपको रोज़ा रखना है। अगर ज़िलकायदा का महीना 30 का होता है तो फिर 21 जून से 29 जून जुमेरात तक आपको रोज़ा रखना है। अब इसमें जो आदमी एक रोज़ा रखेगा तो उसके एक साल के रोज़े का सवाब। अब जो आदमी जिसका कुर्बानी करने का इरादा है वो एक तारीख से पहले पहले अपने बाल और नाखून वगैरह काट ले, बाल नाखून वगैरह एक तारीख से पहले काट लें। जब ज़िलहिज्जा का चांद नज़र आ जाएगा तो अपने बाल और नाखून वगैरह ना काटें। जो आदमी अब कुर्बानी कर रहा है या अपने बाल और नाखून वगैरह इन 10 दिनों में नहीं काटेगा, अपना जानवर ज़िबा होने के बाद काटेगा तो इसको डबल कुर्बानी का सवाब मिलेगा। अब जो आदमी कुर्बानी करने का जिसका इरादा नहीं है, गरीब आदमी है, कुर्बानी नहीं है, जिसके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है, कुर्बानी नहीं कर रहा, वो भी अगर नहीं काटेगा, वो भी अगर अपने बाल नाखून वगैरह इन 10 दिनों में नहीं काटेगा तो जो वो इनकी मुशाबहत इख्तियार करेगा, इनकी नकल उतारेगा, तो उसको भी इतना ही सवाब मिल जाएगा। तो जिस आदमी पर कुर्बानी है वो भी इसे तैयारी कर ले। जिस आदमी के पास पांच चीज़ें हैं, पांच चीज़ें, एक मिनट में बात ख़त्म करता हूँ, पांच चीज़ें, उस आदमी पर कुर्बानी वाजिब है। भाई मेरे बस्ती वालों को, मेरे पड़ोस वालों को मेरे बारे में मालूम है, मालूम है या नहीं है, इससे मतलब नहीं है। अल्लाह को मालूम है कि इस आदमी के बैंक में कितने पैसे हैं। और कुर्बानी पड़ोसी के वास्ते नहीं है। आजकल लोगों की सोच ये है कि अगर मेरे पास बड़ी बिल्डिंग है, बड़ी कार है, बड़ी जॉब है तो मेरे पास कुर्बानी है। भाई ये नहीं, शरीयत किसको मालदार बोलती है? मैं अगर किसी को मालदार बोलता हूँ ये मालदार नहीं है। शरीयत की नज़र में हर वो आदमी मालदार है जिसके पास पांच चीज़ें हैं, सोना, चांदी, नकदी, माले तिजारत, नकदी कुछ पैसे रखे हुए, माले तिजारत यानी दुकान के अंदर जो सामान है खरीदने और बेचने का वो सामान, और पांचवी चीज़ जो घर के अंदर ज़रूरत से ज़्यादा सामान है, वो सामान जो पूरे साल में काम नहीं आ रहे। दो गाड़ी है, एक गाड़ी चलाता है, एक गाड़ी खाली खड़ी है। दो फ़ोन है, एक फ़ोन से काम करता है, दूसरा फ़ोन ऐसे रखा हुआ है। दो जो है डबल बेड है, दो सोफ़े हैं, इनकी कीमत, अगर इन सब चीज़ की कीमत इतनी होती है, इतने पैसे जमा होते हैं कि जिन पैसों से ये 52.5 तोला चांदी खरीद सकता है, 52.5 तोला चांदी यानी 612 ग्राम चांदी, 612 ग्राम चांदी, 612 ग्राम चांदी आधे किलो से थोड़ी ज़्यादा होती है। अब इस वक्त में 75-70 हज़ार रुपये किलो चांदी है। अब आधा किलो चांदी मान लो 40-45 हज़ार की है। अगर किसी के पास इस वक्त में 40 हज़ार या 45 हज़ार के करीब पैसे हैं तो उस आदमी पर कुर्बानी करना वाजिब है। करेगा तो बहुत अच्छा, नहीं करेगा तो गुनहगार होगा। तो जिस आदमी, अब शरीयत तो इसको मालदार बोलती है, जिस आदमी के पास ये पांच चीज़ें हैं और इतना सामान है, इतना सोना है, जिस सोने से चांदी से वो साढ़े यानी 612 ग्राम चांदी, 52.5 तोला चांदी आदमी खरीद सकता है, इस आदमी पर कुर्बानी वाजिब है। करेगा तो बहुत अच्छा, नहीं करेगा तो खुद भुगतेगा, हमने बता दिया है। तो अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।